वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। जी मेरा नाम मोहम्मद आफ्ताब है। आज का पहला टाइपिंग का पहला टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप हमें ये बताएं कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है। कीबोर्ड को इन्वेंट करने का नाम है क्रिस्टोफर लेथम। क्रिस्टोफर लेथम शोले। शाबाश, ठीक है जी, आप टाइप करना शुरू करें बेटा। वेरी गुड, शाबाश। यस बेटा, स्कोर है 44, एक्यूरेंसी है 96%। बेटा 44 आपका स्कोर है। ये स्कोर 50 से कम 40 से ज़्यादा है, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, शाबाश, वेरी गुड।